السلام ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاه على المختار في القدر امين تذكري جيراني بذي سلمي مزج قدم عن جرامي مقنه بدمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال المقتحم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والال والصحاب ثم التابعين لهم اهل التقى واللقى والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين امنوا منكم اولو العلم درجات صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين الامي الكريم الرؤوف الرحيم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين لي خمسة نطق بها حرا وباء حطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة غريبا يا رسول الله غريبا مدارا درجها جزت حبيبا مرض دارا سعي سيارا لا دوائي مگر الطاف تو باشد طبيبا بري نازم کے حستم امتے تو گنہگارا ولیکن خوش نصیبا الہی خیر کردانی باپ مصطفى ومرتضى وشاہ جیلانی وشاہ سیمانی ایو گفت و شروع سے قبل بارگاہ رسالت پاک میں جی لگا کر با آواز بلند درود پاک کا تحفہ اس یقین کے ساتھ پڑھیں کہ ہم انوار مصطفیٰ کے سائے میں بیٹھ کر پڑھتے ہیں سراپا مصطفیٰ مدینے سے خود سنا کرتے ہیں پڑھیے درود پاک اللہ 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 وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها الصالحات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك قريب مجيب الدعوات وأنت على كل شيء قدير کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا اس کی دولت ہے فقط نقش کفی پا تیرا یعنی یا رسول اللہ جو آپ کا غلام ہو جاتا ہے وہ پھر بادشاہوں سے کچھ مانگا نہیں کرتا بلکہ اس غلام کی سب سے بڑی دولت یہ ہوا کرتی ہے کہ اسے مصطفیٰ جان رحمت کے نقش قدم کے نشانات میں جایا کرتے ہیں شاعر کہتا کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا اس کی دولت ہے فقط نقش کفی پا تیرا پورے قدمے میں کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم پورے قدمے میں کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا پورے قدمے میں کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی ہے دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی ہے میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا ایک بار اور مدینے سے فلسطین کو آ راستہ تکتی ہے پھر مسجد اقصا تیرا راستہ تکتی ہے پھر مسجد اقصا تیرا اللہ رب العزت کا بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اس محبت بھری محفل میں حاضر ہونے کی خاص سعادت عطا فرمائی ہے مجھ سے پیشر آپ نے علماء سنت کی خطابات سنی اور میرے بعد آپ کو تقریریں سننی ہے ہمارے محب گرامی علی وقار حضرت علامہ حافظ اللہ بخش اشرفی صاحب اور قاری محمد شریف صاحب بازنی کی دیری نہ خواہش تھی کہ آپ سہلاؤ چلیں تو میں بس تھوڑی دیر کے لیے آپ کی بارگاہ میں حاضر پاش ہو گیا اللہ کریم ہم سب کی حاضری کو بارگاہ رسالت پاک میں قبول فرمائے اپنے دربار میں قبول فرمائے برادران ملت اسلامیہ اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم نے ہمیں اور آپ کو انسان بنایا ہے اور ہماری زندگی کا اصل مقصد وقت کو برباد کرنا اللہ رب العزت کو ناراض کرنا نہیں بلکہ انسان کی زندگی کا اصل مقصد بالخصوص مسلمان کی زندگی کا اصل مقصد اپنے اللہ اور اپنے رسول اللہ کو راضی کرنا ہے جو انسان اپنی
जिंदगी में इस एम को, इस मकसद को, इस चीज को अपने सामने रखता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी दुनिया भी अच्छी फरमाता है, उसकी आखिरत भी अच्छी फरमाता है। मैं कोई लंबी चौड़ी तभी पेश करके खिताब के मूड में नहीं हूँ, बड़ी तेजी से अपनी जगह लेता हूँ, लेकिन अर्ज गुजार ये हूँ कि अपनी जिंदगी का कोई ना कोई मकसद हुआ करता है। जब हम छोटे से छोटा काम बगैर किसी मकसद के नहीं करते तो फिर सारी जिंदगी बगैर किसी मकसद के कैसे गुजारी जा सकती है। तो जाहिर है अगर आपको अपनी जिंदगी का मकसद पूछना है तो आपको कुरान मकसद जिंदगी इबादत खुदावंदी बताएगा। अगर आपको पूछना है कि हमारी जिंदगी का मकसद क्या है तो जिंदगी का मकसद मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से प्यार करना है। तारीख गवाह है, जिन लोगों ने मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से वफा की वो जंगल में भी बैठे हो मगर अनवार मुस्तफा के फैजान से माला माल हो रहे हैं। आप तवज्जो तो फरमाए, एक नूरे मुस्तफा की बात निराली है, यहाँ तो मसला अनवार मुस्तफा का है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल मजदूहु करीम ने गालिबन इस नाम के सबसे लुत्फ है इतनी चमक अता फरमाई है कि जिधर देखो इंसानों का सैलाब नजर आ रहा है। मैं तो पहली बार आया मगर अल्हम्दुलिल्लाह रात की इस तारीकी में इतनी रोशनी को देखकर मेरा दिल कहता है कि मुस्तफा जाने रहमत के नाम की रोशनी है, इसलिए कि मुस्तफा उस मुनव्वर जात का नाम है जिसने अपने से पहलों को भी रोशन किया है, अपने माँ बाप को भी रोशन किया है, जिसके नूर से आदम को सुकूनत का सबका मिला है, नूह को नजात मिली है, इब्राहिम को खुल्लत मिली है, इस्माइल को जुनून इसार मिला है, नूह को नजीबुल्लाह बनाया गया है, हजरत मूसा को कलीमुल्लाह बनाया गया है, हजरत यहया और ज़करिया की कुर्बानियां कबूल की गई है, हजरत मूसा को सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की नूरानियत है। जब तक आलम नूरानियत में थे सब कुछ देख रहे थे और साहबी ने पूछा बता वजबत लकन नबुव्वा या रसूल अल्लाह, आपके लिए आपकी नबुव्वत साबित कब हुई? मुस्तफा जान रहमत ने फरमाया मैं जिस वक्त नबी बनकर था उस वक्त आदम रूह और जिस्म के दरमियान थे। एक रिवायत में है व इन आदम लमुन जदी नारे तकबीर नारे रिसालत हजरत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अशरफ साहब क़िबला उलमाए अहले सुन्नत। हजरत रसूल आजम फरमाते आदम का पुतला तैयार किया जा रहा था और मैं उस वक्त नबी बन के था। जाहिर है आलम नूरानियत में थे और ये वो आलम है जिस आलम की शुरुआत कब से हुई, यानी मुस्तफ़ा इस दुनिया में कब से हैं ये किसी को पता नहीं। जब जिब्रील अमीन से पूछा गया था जिब्रील तुम तो सब कुछ जानते हो, सबसे मिले हो, तुमने हमें कैसा पाया? कहा था हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैजा दारी आचा खूबा हवा दारन तू तनहा दारी। तर्जुमा आला हजरत कह गए यही बोले सिदरा वाले चमने जहाँ के थाले सभी मैंने छान डाले, तेरे पाए का न पाया तुझे यक में यक बनाया। ये मुस्तफा जान रहमत की नूरानियत का सदका है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खाकदाने गेती में जलवा फिगन होने से पहले जनाब तमाम लोगों को अपने नूर से मुनव्वर फरमाया करते थे और जब दुनिया में आए तो आमिना खातून रज़ियल्लाहु अन्हा कहती है मुझसे नूर निकला, ये नहीं कहा कि मुझसे मेरा मोहम्मद मेरे बतन से पैदा हुआ। लफ्ज रिवायत है खरज मिन्नी नूर मुझसे नूर निकला और इतना नूर निकला कि मैं मक्के में बैठकर मुल्क शाम के महलों को रोशन देख रही थी। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया ये मुस्तफा जाने रहमत का के नूर का सदका और हुजूर के नाम का सदका है कि आज यहाँ भी सब नूरानियत नजर आ रही है। इसीलिए कहते हैं चमक मुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो नूर मानते हैं उनकी कब्र में भी नूर होगा, वो हश्र में भी नूर वाले के साथ होंगे और जिन
के मुकद्दर में नूर मानना नहीं है, अल्लाह ही बेहतर जाने कि उनका हाल क्या होगा। तो बहरहाल मैंने अर्ज ये किया कि अनवार मुस्तफा नाम का ही सबका है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसकी रोशनी को फैला रखा है, बाकी वो खूब जानता है कि किस बंदे का कौन सा अमल बार बार रब्बे काबा में कबूल है। बिरादराने मिल्लत इस्लामिया एक अल्लाह वाले का उर्स भी है और एक दारुल उलूम के जश्न दस्तारबंदी भी है। बड़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू मैं करना नहीं चाहता था, मेरे वक्त में गुंजाइश खत्म हो चुकी है, मैं अपनी जगह लेता हूँ। खड़ा तो बहुत कुछ सोच के हुआ था, मगर जनाब ऐ रज़ा हर काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाएगा, तकरीर फिर कभी की जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ला मजदूर करीम ने फरमाया है कुरान में, जो लोग वाले हैं अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमा देता, दर्जात को बुलंद फरमा देता। आपको अपनी तरक्की चाहिए, अगर तरक्की चाहिए तो इल्म दीन मुस्तफा को हुजूर अलैहि सलाम का इल्म हासिल कीजिए। बड़ी माजरत के साथ दो चंद मिनट ये गुजारिश करने लगा हूँ, आज हमारी नई नस्ल इल्म दीन मुस्तफा से खाली नजर आती है। आज हालत यह है कि उलमाए ने सुन्नत से मसला पूछने के बजाय इंटरनेट पर मसाइल पूछे जाते हैं। आज हालत यह है कि दीन सीखने के बजाय जी न्यूज और स्टार न्यूज से तीन तलाक के मसले सीखे जाते हैं। 5-5 हज़ार के किराए के टट्टू मौलवी आकर जी न्यूज चैनल पर बैठकर मुस्तफा जान रहमत की शरीयत का मजाक बनवाते हैं। जनाब तलाक के मसले चैनलों पर बैठकर हल नहीं होते 70 साल से, और न जाने कितने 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 सालों से 70 साल से दारुल उलूम इसाकिया और न जाने कितने कितने सालों से किन किन इदारों ने अपने तारुल इफ्ता से तलाक के मसाइल बयान किए हैं। बहरहाल अर्ज ये करने लगा था कि अपनी नस्लों को मुस्तफा जान रहमत का इल्म दिलाओ, इसलिए कि जो हुजूर का इल्म पढ़ लेते फिर वो माँ बाप की भी कदर करते, फिर वो मुर्शिद का भी एहतराम करते, फिर वो कब्र वालों का भी एहतराम करते। अगर हुजूर अली सलातो तस्लीम का इल्म नहीं पढ़ा बेटा कलेक्टर भी हो जाए लेकिन वो गुरूर के समंदर में डूब जाता है, लेकिन हुजूर का इल्म पढ़ता है तो वो जानता है मैं कुर्सी पर कलेक्टर की भी बैठ जाऊं मगर जन्नत मेरी माँ के कदमों में मुझे मिलेगी। बिरादराने मिल्लत इस्लामिया अर्ज ये कर रहा हूँ अपने इदारों की तरफ तवज्जो कीजिए, हम दूसरे तमाम कामों की तरफ तवज्जो करते हैं मगर अपने मदरसों की तरफ तवज्जो नहीं करते, हम अपने घरों को फूल संवारते हैं मगर रसूलुल्लाह के घर की तरफ तवज्जो नहीं करते। मैं गुजारिश करूंगा इदारों के जीर सिर्फ संगे मरमर से नहीं है बल्कि इदारे अपने अपने अंदर जब मुतअल्लिमीन की एक लंबी जमात को देखते हैं और इल्म हासिल करने और तरबियत हासिल करने वालों की जमात, हाँ इल्म के साथ साथ तरबियत भी जरूरी है। हज़रत इमाम अहमद इब्ने हंबल तशरीफ फरमाए वुजू कर रहे हैं, एक ऐसा इमाम जिसको अपनी जिंदगी की शुरुआत में सरकार पीरों के पीर मीरों के मीर रोशन जमीर कुतुब रब्बानी शाहबाज लामकानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी ने अपना इमाम तसव्वुर किया, जिनकी तकलीद गौसे पाक किया करते थे वो इमाम अहमद इब्ने हंबल। वुजू कर रहे हैं मगर शागिर्दों ने तरबियत हासिल की हुई, वुजू कर रहे हैं शागिर्द ने थोड़ा सा ऊपर बैठकर शागिर्द वुजू कर रहा था, इमाम अहमद इब्ने हंबल नीचे बैठकर वुजू करने लगे। वो शागिर्द ने देखा इमाम नीचे बैठे, बात सिर्फ वुजू करने की थी, वो शागिर्द ऊपर से नीचे उतर आया और इमाम के नीचे बैठकर वो वुजू करने लगा। जब उसका इंतकाल हुआ उसके दोस्त ने ख्वाब में पूछा यार तेरा क्या हाल है, उसने कहा अल्लाह ने मुझे बख्श दिया है। कहा कौन सी नेकी के सबब तो बख्शा गया, उसने अपने उस्ताद का इतना सादब किया था कि मैं ऊपर से आकर नीचे अपने उस्ताद के अदब में बैठ गया था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे इसी की वजह से बख्शिश का परवान आता फरमा दिया। इमाम सरकार इमाम आजम अबू हनीफा रास्ते से एक जगह रेगिस्तान की एशियाई जमीन पथरीली जूते हाथ में उठा लिए बगल में दबा के वक्त का इमाम चल रहा, किसी ने कहा तो इमाम आजम है जमीन तप रही है संग्रेज आपके पैरों को छलनी कर देंगे आप आलू नंगे पैर चल रहे। इमाम आजम ने कहा इस जगह को देखकर मुझे याद आता है कि बचपन में यहाँ खेमा लगा था और मेरा उस्ताद मुझे यही बैठ के पढ़ाया करता था, मेरा इश्क गवारा नहीं करता, जहाँ मैंने शुरुआती इल्म हासिल किया वहाँ चप्पल पहन के चला। अर्ज ये कर रहा हूँ इल्म भी इल्म दीन मुस्तफा भी हासिल करें और इन इदारों में आके तरबियत भी हासिल करें। अगर आपके पास इल्म है तरबियत नहीं है, इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था, मामला तो सिर्फ इल्म से बनता नहीं ना, इल्म तो थानवी के पास भी बहुत था, उसकी जमात आज भी उसको हकीमुल उम्मत कहती है, मगर फर्क ये था दो शख्सियतें एक तो जनाब सदरुल अफाजिल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी कहा जाता है और एक तो इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा फाजिल बरेलवी कहा जाता है। इन दो शख्सियतों ने अपने इल्म के साथ साथ अपने अदब का लोहा मनवाया, एक एक
के दो लोग, एक बचर वाली थानवी कहा जाता है, एक अहमद रजा बरेली कहा जाता है, यूपी में रहने वाले, दोनों उत्तर प्रदेश के, एक का ताल्लुक सहारनपुर से है, एक का ताल्लुक बरेली से है, मगर क्या चीज थी कि दोनों को, दोनों के दरमियान कितना फर्क कर दिया। थानवी को भी उसकी जमात हकीमुल उम्मत कहती है, बात इल्म की तो नहीं थी ना, बात तो अदब की थी, अदब की बात तो अदब की थी। उधर से फतवा आता था कि नमाज में हुजूर का ख्याल आ जाए तो नमाज चली जाएगी। बरेली वाला उठ के खड़ा होकर कहता था, अगर नमाज में ख्याल ना आए तो हमारे नजदीक नमाज होती नहीं है। मसला यही तो था। उधर से कहा जाता था मोहम्मद याली जिसका नाम है उसे पीठ पीछे की खबर नहीं। इधर से खड़े होकर कहा जाता था और कोई गैर का तुम से निहा होगा जब तक खुदा ही छुआ तुम पे करोड़ों गुलू। उधर से कहा जाता था कि मुस्तफा को पता नहीं है, मुस्तफा आ जा नहीं सक सके। इधर से कहा जाता था फरियाद उम्मती जो करे आए साल में मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर ना हो। इमाम अहमद रजा जहां खता व रजविया के मुसनिफ है वही सात साल की उम्र से लेकर आखिरी जुमला उसके पढ़ो, सात साल की उम्र से लेकर जिंदगी के आखिरी लम्हात तक इमाम अहमद रजा मुहद्दिस बरेलवी ने कभी बगदाद की तरफ पैर नहीं फैलाया। ये गौसुल वला का अदब था कि मखदूम के मखदूम औलिया ने उन्हें इतना नवाज दिया कि सदियां गुजर गई है मगर जनाब इमाम अहमद रजा के इन कतल का बजाया जा रहा है। तब रजवी मियां मारे गए ने कहा था इश्क़े रसूल पाक का एहसास देखिए खानजादा सैयदों का आला हजरत। बहुत अच्छा सुभान अल्लाह माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन।